हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय सॉल्व स्टडी यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में बात करेंगे एनोलॉजी के प्रश्न 11 को क्या करेंगे कि 32 हो जाए। तो चलिए सॉल्व करते हैं। 11 गुना 12 करते हैं तो 132 आता है। इसी प्रकार यदि हम 9 को 10 गुना करते हैं तो 90 आता है। तो 90 किस ऑप्शन में? क्वेश्चन नंबर बी। क्वेश्चन नंबर 2 क्या है? 12, 140, 156 क्या करेंगे? 12 को 13 अगर करते हैं तो 156 हो जाता है। बस इसी प्रकार हमें 140 को 140 गुना अगर क्वेश्चन नंबर 3 में क्या है? 64, 4, 9 और यहाँ का ज्ञात करना है। 4 का स्क्वायर है, 4 का क्यूब, 4 का क्यूब है तो यहाँ पर भी 9 का क्यूब होगा। यहाँ पर 9 का क्यूब कितना होता है? 729। 729 किस ऑप्शन में? राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 4 में क्या है? बैक को 11312 लिखा जाता है तो मैथ को क्या लिखेंगे? तो चलो BSC के को 11312 लिखा जाता है तो B को क्वेश्चन नंबर 5 में कुछ नहीं है, बस क्वेश्चन को ध्यान से देखिए, कुछ नहीं। चलिए सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर 7 में कुछ भी नहीं है, बस क्वेश्चन को ध्यान से देखिए कैसा सीरीज चल रहा है। 4 से 2 हो गया, प्लस 4 हुआ, यहाँ से फिर 13 तो क्या हुआ? 5, फिर यहाँ से यहाँ प्लस 6 हो, तो इससे करके यहाँ से यहाँ प्लस 7 हो। 19 में प्लस 7 जोड़ेंगे तो कितना होगा? 24 होगा। क्वेश्चन नंबर 9 देखिए। क्वेश्चन नंबर 9 में कुछ भी नहीं है, बस क्वेश्चन को ध्यान से देखिए। 109, 325, 731 तो कुछ नहीं। एक को प्लस
प्रैक्टिस करेंगे।